फाइनली अल्ट्रावायलेट अपना शोरूम एक्सपांशन को लेकर, शोरूम ओपन करने को लेकर एक वीडियो जारी किया है, जिसमें 3 शोरूम जो है इसी वीक में जो ओपन होने वाला है। पहला शोरूम जो है वो खुलेगा हरियाणा लुधियाना में आपको ओपन होने वाला है, जो कि 25 अगस्त को होने वाला है। और वहीं पर दूसरा शोरूम आपको 28 अगस्त को हैदराबाद में देखने को मिलेगा और 29 अगस्त को आपको इंदौर मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिल जाएगा। यदि आप इन तीनों सिटी में से कहीं पर भी रहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं, क्या आप अल्ट्रावायलेट F77 Mark II या फिर जो स्ट्रीट जो मोटरसाइकिल है वो लेना चाहते हैं, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। तब तक के लिए बाय।